हेलो गाइस व्हाट्सअप, कैसे आप सब लोग। माय नेम इज़ गजेंद्र सिंह एंड आप सब लोग मुझे देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दैट इज़ मैजिकल एजुकेशन पर। तो लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था क्लासिफिकेशन एंड नोमेनक्लेचर ऑफ हेलो एल्केन्स एंड हेलो एरेन्स। तो आज के लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ नेचर ऑफ कार्बन एंड हेलोजन बॉन्ड एंड एक और रिएक्शन स्टार्ट करूँगा मैं आज प्रिपरेशन मेथड्स फॉर अल्काइल हैलाइड्स एंड अराइल हैलाइड्स। तो उसकी फर्स्ट रिएक्शन हम पढ़ेंगे हेलोजनेशन रिएक्शन। एक और बात बताना चाहता हूँ कि लास्ट लेसन्स को मैं थोड़ा इंटरेक्टिव बनाने के लिए मैंने कुछ छोटी सी एक कोशिश की है जिससे बच्चों को और इजीली इंटरेक्टिव हो सके लेसन्स और इजीली समझ में आ सके। ओके, तो मैं स्टार्ट करने से पहले एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करना चाहता हूँ कि जो भी बच्चे अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके कुमार केतन सर को फॉलो करके फ़िज़िक्स से रिलेटेड डाउट्स या फिर कुछ क्वेरीज पूछना चाहते हैं तो वो अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके उनकी सारी वीडियोस और पीडीएफ्स ईजी जो कि अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे इजीली एक्सेसिबल है वो सारे फ्री में एक्सेस कर सकते हो। ये सारा स्टफ़ फ्री ऑफ कॉस्ट इजीली अवेलेबल है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे। ओके, देन मैं स्टार्ट करता हूँ आज का लेक्चर। आज का टॉपिक है हमारा नेचर ऑफ कार्बन एंड हेलोजन बॉन्ड। तो अगर मैं कार्बन और हेलोजन बॉन्ड की बात करूँ तो कार्बन क्या होता है, कार्बन और हेलोजन बॉन्ड के बीच की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेसिकली क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसमें क्या होगा, जब भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात आएगी तो क्या होगा कि कार्बन और हेलोजन बॉन्ड इनके बीच क्या होगा, पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। ठीक है, अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती क्या है वो देखते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है इट इज़ द पावर टू अट्रैक्ट बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड्स इटसेल्फ। मीन्स जो भी ये बॉन्ड बना है कार्बन और हेलोजन के बीच में तो ये किससे बना होता है, बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स से। ठीक है, तो क्या होगा, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी वो सारे इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। जैसा कि ऐसा स्पेशली कौन से ग्रुप से या फिर एलिमेंट्स में पाया जाता है, अगर मैं बात करूं तो ये स्पेशली नॉन मेटल्स में मिलता है। और नॉन मेटल्स कौन से ग्रुप 17, सबसे ज़्यादा ये ग्रुप 17 में पाया जाता है। ठीक है, एंड अगर ग्रुप 17 की मैं बात करूं तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन। ठीक है, तो ये सारे एटम्स कौन से होते हैं, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स। और अगर मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की बात करूं तो क्या होगा, फ्लोरीन। ओके, देन नेक्स्ट मैं बढ़ता हूं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। क्या है, ऐसा क्यों होता है, अगर मैं इसका रीज़न बताऊं तो कैसा क्यों होता है, क्योंकि इनके पास इनके ऑक्टेट में एक इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है और एक इलेक्ट्रॉन ईजिली ये गेन करके क्या अपनी ऑक्टेट को कंप्लीट कर लेते हैं। अब ऑक्टेट कंप्लीट होने के बाद ये क्या हो जाते हैं, स्टेबलाइज हो जाते हैं। ओके, तो इनको और क्या बोलते हैं हम, सो दे आर पावरफुल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स। मीन्स ये एक इलेक्ट्रॉन की तलाश में रहते हैं और वो इलेक्ट्रॉन लेते ही स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या फिर इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेते हैं, जिसके बाद ये किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाते हैं। मीन्स दे रिक्वायर ओनली वन इलेक्ट्रॉन टू फुल देयर ऑक्टेट। ओके, देन मैं नेक्स्ट बात करता हूँ फ्लोरीन की अगर मैं बात करूं तो पूरे पीरियोडिक टेबल, मीन्स पूरे पीरियोडिक टेबल की बात कर रहा हूं मैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जनरली हमें पता है क्या होता है, एक नंबर होता है। ठीक है, तो उस नंबर, तो फ्लोरीन के केस में नंबर कितना होता है, 4, जो कि पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे हाईएस्ट है। ओके, अब मैं बात करता हूँ कार्बन और हेलोजन बॉन्ड की। तो कार्बन और हेलोजन बॉन्ड की मैंने बताया कि क्या होते हैं, ये बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ये स्लाइटली शिफ्ट किसकी साइड होंगे, जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कौन से हैं, ग्रुप 17 एलिमेंट्स, या फिर फ्लोरीन की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। ओके, देन मैं नेक्स्ट बढ़ता हूँ आगे। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा, जो भी आपके क्लैरिफिकेशन है वो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे मेंशन कर सकते हो। ओके, अब मैं बात करता हूँ कार्बन एंड हेलोजन बॉन्ड
अब ये जो भी प्रॉपर्टीज़ होंगे फिजिकल या केमिकल प्रॉपर्टीज़ या फिर जो भी वेरिएशंस हो रहे होंगे उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। ओके, जैसे मैं बात करता हूँ कार्बन एंड हेलोजन बॉन्ड, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, तो जितना ज़्यादा अपनी तरफ खींचेगा उतना ज़्यादा पार्शियल नेगेटिव किस पे जनरेट हो जाएगा, जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, एंड पार्शियल पॉजिटिव लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, वो कौन सा है यहाँ पे, कार्बन। ठीक है, अब इसकी वजह से क्या होगा, एक टर्म आएगा, हम पढ़ते हैं पोलैरिटी। पोलैरिटी क्या होगी, पोलैरिटी जनरेट्स ऑन बोथ द एटम्स ड्यू टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हेलोजन एटम। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी उतना मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज इन दोनों के ऊपर भी इंक्रीज करता जाएगा। ओके, ये हो गई पोलैरिटी। तो पोलैरिटी कैसे जनरेट हो रही है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से, समझे ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे ही बढ़ती जाएगी, जैसे स्टार मार्क मैंने मार्क कर रखा है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस टॉपिक से रिलेटेड। ओके, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे जैसे इंक्रीज करेगी तो जो चार्ज जनरेट हो रहा है, डेवलप हो रहा है या फिर पैदा हो रहा है, हिंदी में बोलते हैं पैदा होना एक तरह से, तो वो क्या होगा, ऑन एक्स एटम ऑल्सो इंक्रीज्ड, मतलब वो भी बढ़ जाएगा उतने ही अमाउंट में, उतने ही मैग्नीट्यूड में। ओके, तो क्या होगा, अगर मैं जनरल बात करूं तो क्या होगा कि चार्ज जो जनरेट हो रहा है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑन हेलोजन एटम। ओके, ऑन कार्बन एटम एज वेल, कार्बन चार्ज किस पे जनरेट हो रहा है, कार्बन पे भी जनरेट हो रहा है, और उतने ही अमाउंट में अपोजिट चार्ज किस पे जनरेट हो रहा है, हेलोजन एटम पे। देन अगर मैं बात करूं इसकी वजह से क्या होगा, इसका क्या इम्पैक्ट होगा, इसका इम्पैक्ट ये होगा कि बॉन्ड ज़्यादा से ज़्यादा पोलर होता जाएगा। ठीक है, पोलर मीन्स पोलैरिटी जनरेट हो रही है, ये मीन्स पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज जनरेट हो रहे हैं। ओके, पोलर एक तरह से बोलेंगे कि पोलर क्या होता है, वाटर सॉल्युबल बोलते हैं। मीन्स जब भी कोई भी कंपाउंड या फिर मॉलिक्यूल पोलर होता है तो वो क्या हो जाता है, वाटर सॉल्युबल। मीन्स पोलर वही कंपाउंड होता है जिसमें आयंस जनरेट हो जाते हैं, आयंस जैसे पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज। ओके, तो यहाँ बात करूँ तो पोलर जैसे ही हो रहा है तो क्या हो रहा है, डायपोल्स जनरेट हो रहा है, डायपोल भी डेवलप हो रहा है। डायपोल क्या होते हैं, दो पोल्स, दो अपोजिट पोल्स, दैट इज पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस, उन्हीं को बोलते हैं हम डायपोल। इज जनरेटेड एज वी कैन सी हेयर। ओके, देन इसका क्या इम्पैक्ट होगा, अब हेलोजन एटम ग्रुप है, यानी ग्रुप 17 एलिमेंट्स के जो भी एलिमेंट्स हैं, ग्रुप 17 की बात करूं तो मैं। ओके, तो नाउ हेलोजन एटम कौन कौन से हो सकते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। और हमने इनऑर्गेनिक में पढ़ रखा है कि डाउन द ग्रुप इन द पीरियोडिक टेबल क्या होता है, साइज इंक्रीज करता है। ओके, तो साइज इंक्रीज करेगा तो उसका क्या इम्पैक्ट होगा, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस कर लेते हैं, एनालिसिस कर लेते हैं। हाँ, तो पहली चीज़ क्या होगी, हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे सारी चीज़ें। जैसे सबसे पहला टर्म है बॉन्ड लेंथ। तो बॉन्ड लेंथ एक्चुअली में होती क्या है, क्या डेफिनेशन होगी, क्या रियल डेफिनेशन होगी इसकी। तो फर्स्ट में बात करूँ तो क्या है, कार्बन और फ्लोरीन के बीच में क्या है, बॉन्ड हो रहा है, जो क्या जिसमें क्या आ रहे हैं, बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं। अब कार्बन का एक साइज़ है, जैसे मैंने गिवन है, ये बनाया है, ये कार्बन का साइज़ होता है कार्बन एटम का, एंड ये फ्लोरीन एटम का साइज़ है जो कि कार्बन के एटम के साइज़ के से कंपैरिजन में क्या है, स्मॉल है। ठीक है, अब ये जो डिस्टेंस होगा, डिस्टेंस किस डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ मैं, जो कार्बन का न्यूक्लियस होगा और फ्लोरीन का न्यूक्लियस के बीच का जो लेंथ होगी उसको बोलते हैं हम इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस। इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस को और क्या बोलते हैं हम, इसकी ये क्या होता है, एक्चुअली बॉन्ड लेंथ होती है। ठीक है, बॉन्ड लेंथ क्या होती है, और ये जो कार्बन और फ्लोरीन एटम्स जो ओवरलैप कर रहे हैं, ये किसकी वजह से कर रहे हैं, कोवलेंट बॉन्डिंग की वजह से। कोवलेंट बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स आर ओवरलैपिंग। ओके, तो बॉन्ड लेंथ क्या होती है, मैंने बताया, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस मीन्स इट इज़ द डिस्टेंस बिटवीन न्यूक्लियस ऑफ टू एटम्स, जो दो एटम आपस में मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं या फिर कंपाउंड बना रहे हैं,
उसको क्या बोलेंगे, उसके बीच की दूरी को क्या बोलेंगे, न्यूक्लियस के बीच की दूरी को इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस, और क्या बोलेंगे, एक प्रॉपर इसका टर्म है क्या, बॉन्ड लेंथ। ओके, देन नेक्स्ट का एटम की बात करूँ तो नेक्स्ट जो भी कंपाउंड बन रहा है क्या, कार्बन एंड क्लोरीन एटम। कार्बन एंड क्लोरीन एटम में भी ऐसा ही हो रहा है, कार्बन एटम का साइज तो सेम ही रहेगा, बट क्लोरीन में क्या होगा, क्लोरीन का थोड़ा सा साइज बढ़ जाता है, मीन्स डाउन द ग्रुप इन द पीरियोडिक टेबल साइज ऑफ क्लोरीन एटम गेट्स इंक्रीज्ड। अब यहाँ क्या होगा, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस पे, तो ये इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस भी क्या करेगी, इंक्रीज कर जाएगी। ध्यान देना, जो भी मैं बोलने वाला हूँ, जो सारी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ उसका अच्छे से ध्यान करना, ठीक है। देन थर्ड पॉइंट की मैं बात करूँ तो क्या है, कार्बन एंड ब्रोमीन एटम। तो कार्बन एंड ब्रोमीन एटम सिमिलर वे में क्या करेगी, दो जो मेन इम्पैक्ट पड़ेगा वो किस पे पड़ेगा, बॉन्ड लेंथ में, मीन्स बॉन्ड लेंथ इज गेटिंग इंक्रीज्ड वन बाय वन एज वी मूव डाउन द ग्रुप। अब फोर्थ एटम की मैं बात करूँ तो फोर्थ एटम है कार्बन और आयोडीन एटम। तो कार्बन का साइज तो सेम ही रहा, पर आयोडीन का साइज बहुत बड़ा हो चुका है इस टाइम, और इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है एज वी मूव डाउन द ग्रुप। ओके, हाँ, तो आगे बढ़ते हैं, तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा ओवरऑल वो अब डिस्कस कर लेते हैं, जो कि हमारा मेन कंसर्न है। तो अब बॉन्ड लेंथ का मैं ऑर्डर निकाल सकता हूँ ये सारी चीज़ें डिस्कस करने के बाद। तो इजीली अब मुझे पता चल चुका है सारी स्टेटमेंट्स और सारे एनालिसिस के बाद कि क्या है, कि कार्बन और फ्लोरीन का बॉन्ड लेंथ क्या होती है, वो लीस्ट होगी, एंड धीरे धीरे बढ़ के ये डाउन द ग्रुप ग्रेटेस्ट बॉन्ड लेंथ किसके केस में होगी, कार्बन एंड आयोडीन के केस में। ओके, देन इसके बाद जस्ट एक टर्म आता है क्या, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी, जो कि हिंदी में अगर मैं बात करूं, हिंदी वाले स्टूडेंट्स हैं, हिंदी वाले कुछ बच्चे हैं, तो उनके लिए मैंने कुछ और इंटरेक्टिव करने के लिए ये सारी चीज़ें ऐड की हैं, जिससे उनको और ज़्यादा लेसन्स क्लियर हो सकें। जैसे बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी क्या होती है, एक्चुअली में जो बॉन्ड को तोड़ने के लिए कम से कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट हो या फिर नीड हो, उसको क्या बोलेंगे हम, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी। अगर मैं इसका सीधा साधा प्रैक्टिकल एग्जांपल दूं, तो जैसे एक चौक को कंसिडर कर लो, ब्लैक बोर्ड वाली चौक जो हम जिससे हम लिखते हैं। तो बेसिकली क्या है, अगर मैं उसके फुल लेंथ साइज़ लेता हूँ और उसको बीच में से ब्रेक करने की कोशिश करता हूँ, तो वो ईजिली टूट जाती है। मीन्स अगर मैं उसे ड्रॉप भी कर दूँगा तो वो ईजिली टूट जाएगी। ओके, अगर मैं उसके स्मॉल एक उसका कुछ पार्ट तोड़ के उसको दोबारा से तोड़ने की कोशिश करूं, तो उसमें थोड़ी सी एनर्जी ज़्यादा लगेगी, मीन्स उसमें थोड़ी सी एनर्जी की नीड ज़्यादा होगी उसको तोड़ने के लिए। तो यही है सीधा सा कॉन्सेप्ट क्या, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी। ओके, तो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी का कॉन्सेप्ट समझ आया होगा, जो कि बहुत ईजी है, मैंने एग्जांपल से बताया आपको। तो अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा कि बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी में क्या रिलेशन हो सकता है। तो बॉन्ड अगर मैं बात करूँ इन दोनों दोनों टर्म्स की, तो बॉन्ड लेंथ जितनी छोटी होगी, मैंने बताया ना चौक का जितना छोटा साइज होगा उतनी ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। तो वही क्या है कि शॉर्टेस्ट द बॉन्ड लेंथ मोर विल बी द बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी। ध्यान देना जो मैं बोल रहा हूँ। ओके, तो क्या हो जाएगा, इन दोनों का इन्वर्स रिलेशन एग्जिस्ट करेगा। ओके, अब हम पढ़ने वाले हैं बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी। इनका ये जो ग्रुप 14 एलिमेंट्स हैं, ग्रुप 17 एलिमेंट्स हैं सॉरी, उन पर क्या इम्पेक्ट पड़ता है। तो अगर मैं बात करूं, जब ये स्टेटमेंट्स हमने प्रूव किए हैं कि बॉन्ड लेंथ क्या करती है, डाउन द ग्रुप इंक्रीज करती है। क्यों कर रही है, क्योंकि एटम का साइज बढ़ता जा रहा है, दो एटम्स का साइज, मीन्स आयोडीन एटम सबसे ज़्यादा बड़ा हो रहा है, उसका साइज इंक्रीज कर रहा है, जो कि बॉन्ड लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है। ठीक है, ठीक है। तो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी का ऑर्डर क्या होगा, अब वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो मैं अगर यहाँ बात करूँ तो कार्बन और आयोडीन के बीच का जो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी, यानी कि सबसे कम एनर्जी लगेगी इसको ब्रेक करने के लिए, समझ में आया ना। कार्बन और आयोडीन को ब्रेक के बीच को कि कार्बन और आयोडीन के बीच का जो बॉन्ड है उसको ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी लगेगी वो सबसे कम अमाउंट में होगी एज़ कम्पेयर टू कार्बन एंड फ्लोरीन, उसमें सबसे ज़्यादा बॉन्ड एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। ओके, तो ये आपको क्लियर हुआ होगा आराम से,
क्योंकि मैंने इतना सिंपल वे में आपको समझाया है। बाकी अब भी आपको कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे मेंशन कर सकते हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे पढ़ते हैं। इसी से रिलेटेड, इसी से जनरेट होके एक और टर्म हमारे सामने आया, क्या? डायपोल मोमेंट। तो डायपोल मोमेंट क्या होता है ये भी हम डिस्कस करते हैं। डायपोल मोमेंट, ऑर्डर ऑफ डायपोल मोमेंट। तो ऑर्डर ऑफ डायपोल मोमेंट मैं लास्ट में डिस्कस करूँगा। इससे पहले इसकी कंडीशंस देख लेते हैं कि किस किस चीज़ पे ये डिपेंड कर रहा है और किस किस फैक्टर्स की वजह से ये चेंज हो रहा है। ओके, तो इट इज़ जनरली ऑर्डर ऑफ स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल, मीन्स डायपोल जो भी मेरे अपोजिट चार्जेस जनरेट हो रहे हैं उनकी स्ट्रेंथ पे डिपेंड कर रहा है डायपोल मोमेंट। ओके, अब इसका फॉर्मूला क्या होता है? जो सिंपल वे में फॉर्मूला होता है म्यू इज इक्वल टू क्यू इंटू डी। इसकी यूनिट होती है डेबाय। डेबाय वाज द साइंटिस्ट हु फाउंडेड दिस मेजरमेंट क्वांटिटी ऑफ अपोजिट चार्जेस और डायपोल्स। अगर मैं बात करूं तो म्यू क्या होता है? क्यू इंटू जी, क्यू इंटू डी। तो क्यू इंटू डी का मतलब क्या होगा? क्यू क्या होता है? क्यू होता है मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज, मींस जो भी कार्बन और हेलोजन बॉन्ड पे जो भी चार्जेस आ रहे हैं, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव, वो कितने अमाउंट में आ रहे हैं उनका मैग्नीट्यूड, वो क्या होगा? क्यू। देन डी क्या होगा? डी होगा उन दोनों के बीच की दूरी, जो भी पॉजिटिव चार्ज है एंड नेगेटिव चार्ज है, इन दोनों के न्यूक्लियस के बीच की दूरी, उसको बोलते हैं हम डी। ओके, देन इस पे हम एनालिसिस करते हैं कि साइज़ अगर बढ़ रहा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ रही है और घट रही है, उसका क्या इस पे इम्पैक्ट होता है डायपोल मोमेंट में, वो हम पढ़ते हैं। ठीक है, तो जनरली क्या होता है कि म्यू डी पे भी डिपेंड कर रहा है, क्यू पर भी डिपेंड कर रहा है। डी क्या होता है मैंने बताया? डिस्टेंस बिटवीन टू चार्जेस। एंड क्यू क्या होता है? इट इज़ द अमाउंट या फिर मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज। बट क्यू किस पे भी डिपेंड कर रहा है? क्यू का रिलेशन एक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से भी है, ध्यान देना। ठीक है, किससे भी रिलेशन है? मतलब क्यू इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ एटम। अब क्या होगा, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? मीन्स अब दो यूनिट्स आ गई मेरे पास कि एक तो डिस्टेंस वाला क्राइटेरिया आ गया, एक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब डायपोल मूवमेंट जब भी वेरी करेगा इन एटम्स के बीच में, तो ये दोनों फैक्टर्स कोई ना कोई एक डोमिनेंट होगा एक के ऊपर, जिसकी वजह से उसकी हम प्रायोरिटी ऑर्डर निकालेंगे। ठीक है, तो अब हम फ्लोरीन और क्लोरीन को सबसे पहले उनका एनालिसिस करते हैं। ठीक है, फ्लोरीन एंड क्लोरीन को लेते हैं सबसे पहले। तो फ्लोरीन और क्लोरीन, कार्बन और फ्लोरीन के बीच के जो कार्बन एंड फ्लोरीन और कार्बन और क्लोरीन, इन दोनों केसेस में एक्चुअली क्या होता है कि कार्बन और फ्लोरीन की बात करूं तो इसमें डिस्टेंस क्या होता है? बहुत कम होता है। ठीक है ना, मतलब एक तरह से लोएस्ट होता है। और डिस्टेंस को किस में मेजर करते हैं? हम पिकोमीटर में, जो कि एक बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी है, जो आगे भी मैं बताऊंगा। मीन्स हम डिस्टेंस को मेजर करते हैं पिकोमीटर। पिकोमीटर कितना होता है? 10⁻⁻12। ओके, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा हाई होती है इसकी, सबसे हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। देन अगर सी और सी एल की बात करूँ, सी सी एल में क्या होता है? कार्बन और क्लोरीन बॉन्ड की बात करूँ तो क्या होता है? इसमें डिस्टेंस हाई होगा एंड डिस्टेंस मतलब थोड़ा सा इंक्रीज करेगा और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी थोड़ी सी डिक्रीज कर जाएगी। तो डिस्टेंस के थोड़े इंक्रीज करने पे ओवरऑल इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए। तो मैंने बताया कि डिस्टेंस का थोड़ा सा इंक्रीज करना जो कि ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहेगा, क्योंकि वो क्या है? पिकोमीटर में दे रखा है ऑलरेडी। पिकोमीटर क्या है, कितना होता है? 10⁻⁻12 होता है। 1 पिकोमीटर इज इक्वल टू। ठीक है, तो अगर डिस्टेंस थोड़ा सा इंक्रीज कर रहा है तो ओवरऑल उसको उस पर उसका पूरे मॉलिक्यूल या फिर किसी कंपाउंड पे ज़्यादा डिफरेंस या फिर कोई ज़्यादा इम्पैक्ट होना नहीं चाहिए। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर डिक्रीज कर रही है तो इसका तो इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि ये तो सिंपल मैंने बताया क्या होता है, एक नंबर होता है। ठीक है ना, मैंने बताया ना नंबर होता है एक, तो इस नंबर का तो इफेक्ट डायरेक्टली पड़ता है। ठीक है, तो ओवरऑल डोमिनेंस किसका होगा जब भी मैं डायपोल मूवमेंट की कंसिडर करूँगा या डायपोल मूवमेंट का प्रायोरिटी ऑर्डर में डिसाइड करूँगा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेंट होगी किसके ऊपर? डिस्टेंस के ऊपर।
और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, एक तरह से क्यू यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज। ओके, देन मैं बस आगे बढ़ता हूँ। आगे बढ़ने पे मैंने एनालिसिस पहले भी करवाया था, क्या होता है डाउन द ग्रुप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज करती है, और डिस्टेंस हम मेजर करते हैं पिकोमीटर में, जो कि बहुत ही लेस एक तरह से इम्पैक्ट पड़ता है किसी भी मेजर जब भी मैं किसी चीज़ को मेजर करता हूँ। ओके, सो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज डोमिनेंट फैक्टर, मैंने बताया ना। तो मैंने यहाँ पे बताया कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है, यहाँ पे डोमिनेंट फैक्टर होता है। क्यों होता है वो मैंने आपको पहले ही उसमें एक्सप्लेन कर दिया है। ओके, तो अब मैं बात करूँ तो डायरेक्टली क्या होगा, अब हम कंक्लूजन पे आते हैं क्या, कि म्यू मस्ट बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ओके, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे मेनली ये डिपेंड करेगा। बट और भी हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें हमें क्या मिलता है वो भी एनालिसिस करते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर बढ़ रही है तो क्या बढ़ेगा, डायपोल मोमेंट बढ़ेगा। बट अगर डिस्टेंस बढ़ रहा है तो उसका ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा किस पे, डायपोल मोमेंट पे, ये भी मैंने बताया। अब ये बताता हूँ मैं कि इनका बॉन्ड लेंथ क्या होती है कार्बन और फ्लोरीन की। कार्बन और फ्लोरीन की अगर मैं बात करूँ तो इनकी बॉन्ड लेंथ होती है, कार्बन फ्लोरीन की होती है 139 पिकोमीटर, एंड कार्बन और क्लोरीन की 157 पिकोमीटर। 1 पिकोमीटर इज इक्वल टू 10⁻⁻12 मीन्स 0.00 अप टू इस टाइप का होगा, जिसका बहुत ही लेस इफेक्ट पड़ेगा। अगर मैं अप्रॉक्सीमेट लेने लग गया तो उसका मेरे को डिफरेंस भी नज़र नहीं आएगा। ठीक है, तो बॉन्ड लेंथ नियरली क्या होती है, सेम होती है। तो इसका ऑर्डर क्या होना चाहिए, अब हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली। तो अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि इसका ऑर्डर आप इजीली बता सकते हो, पर आप जो आपके दिमाग में जो चल रहा है सारी स्टेटमेंट्स को समझने के बाद, तो आपका सीक्वेंस कुछ ये आया होगा, कार्बन फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा डायपोल मोमेंट, देन कार्बन क्लोरीन, देन कार्बन ब्रोमीन एंड कार्बन एंड आयोडीन। पर ये आपका एजम्पशन यहाँ पे गलत है। ये क्वेश्चन 3 टाइम्स कम से कम पूछा जा चुका है एग्ज़ाम्स में। ये एक एक्सेप्शन केस है, क्योंकि एक्सेप्शन केस इसलिए है क्योंकि एक्सपेरिमेंटली कार्बन और फ्लोरीन की जो डायपोल मूवमेंट है वो किससे एज कम्पेयर टू कार्बन एंड क्लोरीन क्या मिला, कम मिला। ठीक है, तो ये ये एक्सपेरिमेंटल प्रूफ है इसका। और इसका रीज़न क्या है वो भी मैं बता देता हूँ। जो साइंटिफिक रीज़न है वो क्या है वो भी हम एनालिसिस कर लेते हैं इसमें। जैसे मैं बात करूँ क्लोरीन और फ्लोरीन, तो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होगी, ज़्यादा होगी, मीन्स इलेक्ट्रॉन ईजिली गेन कर लेगा किससे पहले, फ्लोरीन से। एंड इसका क्या रीज़न होता है, क्योंकि इंटर इलेक्ट्रॉन रिपल्शन क्लोरीन के केस में क्या होता है, कम होता है, इसलिए एक इलेक्ट्रॉन ईजिली गेन कर लेता है। देन अगर फ्लोरीन और क्लोरीन की बात करूँ तो इस केस में क्या होगा, फ्लोरीन एंड क्लोरीन, इस केस में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की ज़्यादा होती है। मैंने बताया मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है पूरे पीरियोडिक टेबल में। ठीक है, तो ये रीज़न होता है जिसकी वजह से कार्बन और क्लोरीन का डायपोल मोमेंट सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे। तक तो इसका एक्चुअली में जो करेक्ट ऑर्डर होगा वो कुछ ये होगा, द करेक्ट ऑर्डर विल बी कार्बन क्लोरीन, देन कार्बन फ्लोरीन, देन कार्बन ब्रोमीन, देन कार्बन आयोडीन। अब मैं साइंटिफिकली हमने ये एनालिसिस कर लिया कि एक्सपेरिमेंटली ये सब मिला है, पर हम अगर एजम्पशन करें कि ऐसा किस लिए हुआ होगा, कि क्या रीज़न इसके पीछे हो सकता है कि ऐसा ऐसी कंडीशंस आई, तो हम इजीली एज्यूम कर सकते हैं कि हमारे पास दो ही फैक्टर हैं, एक तो क्यू और एक डी, मैंने बताया आपको। ठीक है, तो इसमें या तो क्यू डोमिनेंट होगा एक बार या फिर डी डोमिनेंट हो, ऐसा ही हुआ होगा जिसकी वजह से ये सारे वेरिएशंस आ रहे हैं। ठीक है, तो मैं बात करूं कि ये डिस्टेंस फैक्टर, अगर मैं इन दोनों एटम्स की बात करूं, अगर मैं इन दोनों को कंसिडर करूं तो इस केस में क्या होगा, डिस्टेंस फैक्टर डोमिनेंट होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से। ठीक है, ये एजम्पशन है, आप लोग इसके द्वारा इजीली समझ सकते हो, एक्सेप्शन लेके मत चलो, एक्सेप्शन लेके कभी भी क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें ध्यान नहीं रहती।
आप तो एजम्पशन लेके चलो कि क्या कंडीशंस रही होंगी थियोरिटिकली अगर हम समझे तो क्या होगा कि डिस्टेंस फैक्टर डोमिनेंट हुआ होगा किसके ऊपर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर। देन अगर सेकंड में बात करूं तो कार्बन ब्रोमीन और कार्बन आयोडीन है, तो इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फैक्टर डोमिनेंट मीन्स डोमिनेट कर रहा होगा किस पे, डिस्टेंस फैक्टर पे। तो ये रीज़न इन तीनों केस में तो ये रीज़न लाई करेगा जिसकी वजह से वो कंडीशन एग्जिस्ट कर रही है। एंड इन दो को कंसीडर करूँ, कार्बन क्लोरीन एंड कार्बन फ्लोरीन, तो डिस्टेंस फैक्टर डोमिनेंट रहा होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर। तो ये सारी कंडीशंस थी, मैंने आपको समझाया। ये क्वेश्चन बहुत ही एक्सेप्शंस में, कभी जब भी कार्बन और क्लोरीन की मैं बात करूँगा, जब भी क्लोरीन और फ्लोरीन की बात करूँगा तो ये एक्सेप्शन ज़रूर आएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, अच्छे से एनालिसिस करना है। आप, आई होप आपको बहुत सारी चीज़ें अंडरस्टूड हुई होंगी। और दो और फैक्टर्स हैं जो इन कंडीशंस में एग्जिस्ट करते हैं, उनको मैं बताता हूँ। जैसे न्यूक्लियस चार्ज और स्क्रीनिंग इफेक्ट, ये भी क्या करते हैं कि कभी कोई डोमिनेंट हो जाता है, कभी कोई डोमिनेंट हो जाता है। तो ये भी कन्फ्यूजन्स भी क्रिएट करते रहते हैं पीरियोडिक टेबल में, जैसे आपने देखा होगा इनऑर्गेनिक आपने पढ़ा होगा तो उसमें। ओके, तो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक पे, क्या है, प्रिपरेशन मेथड्स ऑफ अल्काइल हैलाइड्स। प्रिपरेशन मेथड्स की मैं बात करूं तो सबसे पहले हम बात करेंगे हेलोजिनेशन रिएक्शन। देन हेलोजिनेशन रिएक्शन आपने 11th क्लास में पढ़ा होगा। क्या होता है, फ्री रेडिकल का बनना, ठीक है, जिसमें 3 टाइप की रिएक्शंस आती हैं, क्या, चेन इनिशिएशन, चेन प्रोपगेशन एंड चेन टर्मिनेशन। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी होंगी 11th क्लास में। मैं आपको फिर से वही सारी चीज़ें अच्छे से पूरा मैकेनिज़्म एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो ध्यान से देखना जो भी मैं बता रहा हूँ और नोट करते रहना। ओके, तो हेलोजिनेशन रिएक्शन, बेसिकली हम ये रिएक्शन क्यों पढ़ रहे हैं, फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड्स। ओके, तो ये इसमें हम लेते हैं सबसे पहले अल्केन्स का जनरल फार्मूला क्या होता है, CnH2n+2। और ये एप्लीकेबल है अगर मैं बात करूँ तो मीथेन, इथेन, लाइक दैट सारे कंपाउंड्स के लिए। और अगर मैं बात करूँ मीथेन, इथेन, यहाँ पे इस रिएक्शन में क्या होंगे, एक सबस्ट्रेट होंगे। सबस्ट्रेट क्या बोलते हैं, जिस पे अटैक होने वाला है, किसका अटैक, रीजेंट का, ठीक है। रीजेंट अटैक करता है किसके ऊपर, सबस्ट्रेट के ऊपर। तो रीजेंट क्या है यहाँ पे, रीजेंट है हेलोजेंस। एंड अब हम लेंगे एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर, क्या इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, यहाँ एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है मैं बात कर रहा था, दैट इज़ एच न्यू। एच न्यू क्या होता है, इसका मतलब होता है कि सनलाइट का प्रेजेंस, ठीक है, सनलाइट के प्रेजेंस में। तो फ्री रेडिकल का हमेशा, अगर मैं कभी भी बात करूँगा तो फ्री रेडिकल कब पैदा होता है या फिर कब जनरेट होता है, कब डेवलप होता है, हमेशा सनलाइट के प्रेजेंस में फ्री रेडिकल ही बनता है, ना कि कार्बोनाइन ना कार्बोकैटायन। क्या बनता है, हमेशा याद रखना है, फ्री रेडिकल बनेगा हमेशा। तो किसके प्रेजेंस में बनेगा, हमेशा जब भी हम सनलाइट लेंगे या फिर कोई भी हेलोजन एटम्स लेंगे, ठीक है। और हेलोजन एटम क्या लेंगे, रीजेंट की तरह लेंगे, तो उससे क्या बनेगा, हमेशा कार्बोनाइन और कार्बोकैटायन। कार्बोनाइन और कार्बोकैटायन नहीं बनेगा, सॉरी, क्या बनेगा, फ्री रेडिकल बनेगा, ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, हेलोजनेशन रिएक्शन या फिर फ्री रेडिकल हेलोजनेशन जब भी हम पढ़ेंगे। देन मैं बात करूं, मैंने बताया आपको कि सनलाइट के प्रेजेंस में हमेशा क्या होगा, फ्री रेडिकल रिएक्शन होती है, ठीक है। यानी कि फ्री रेडिकल का बनना, फ्री रेडिकल बन रहा है तो फ्री रेडिकल रिएक्शन बोलते हैं उसे। फ्री रेडिकल रिएक्शन बेसिकली क्या होती है, इट इज़ फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। सब्सटीट्यूशन समझते हो, सब्सटीट्यूशन मतलब किसी एक की जगह दूसरे को सब्सटीट्यूट करना। तो यहाँ पे किसका सब्सटीट्यूशन हो रहा है, हाइड्रोजन एटम का को हटा के हेलोजन एटम का सब्सटीट्यूशन हो रहा है, तो इसलिए इस रिएक्शन को क्या बोलेंगे हम, फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। ओके, अब मैं रिएक्शन को एक्सप्लेन करता हूँ और नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताता हूँ कि इसकी मैकेनिज़्म कैसे कैसे होती है। जैसे 3 स्टेप्स आते हैं हमारे पास, चेन इनिशिएशन, चेन प्रोपेगेशन एंड चेन टर्मिनेशन, जो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको पूरा मैकेनिज़्म एक्सप्लेन करूँगा बिल्कुल अच्छे से, जिसका आपका एक भी डाउट ना बचे।
और मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ कि किसी को भी कोई डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकता है और इजीली वो सारी चीज़ें मैं उसे क्लियर कर दूंगा। ओके, आई होप, मैं कोशिश करूँगा पूरा कि उसको क्लियर हो सके। ठीक है, तो मैं बढ़ता हूँ रिएक्शन की ओर। तो रिएक्शन क्या है बेसिकली कि मीथेन लिया, उसका रिएक्शन करवाया HNO and Cl2। Cl2 कैसे होगा, इस फॉर्म में होगा। ठीक है, तो इससे क्या बनेगा, CH3Cl। अब रिएक्शन यहाँ पे स्टॉप नहीं होगी, रिएक्शन कंटिन्यूशन में रहेगी जब तक मेरा हाइड्रोजन एटम पूरी तरह से एलिमिनेट नहीं हो जाता। देन सेकंड, ऑटोमेटिकली किससे रिएक्शन करेगी, HNO and Cl2 एटम, जिससे HCl निकल जाएगा, क्या बनेगा, CH2Cl2। देन अगेन ये रिएक्शन मैंने बोला कंटिन्यूशन में रहेगी, HNO और Cl2 के साथ HCl निकाल के क्या बन जाएगा, CHCl3। अब भी एक हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट है तो वो भी एलिमिनेट हो जाएगा। देन अगेन सेम रिएक्शन होगी, सेम रीजेंट से बन जाएगा CCl4। नाउ रिएक्शन स्टॉप हो जाएगी इस पोजीशन पे, क्योंकि हाइड्रोजन एटम पूरी तरह से एलिमिनेट हो चुका है। ठीक है, नाउ अगर इसका मैं ड्रॉबैक बताऊं तो ड्रॉबैक तो आपको एनालिसिस हो गया होगा। अगर मैं बताऊं कि अगर हम अल्काइल हैलाइड्स की प्रिपरेशन के लिए पढ़ रहे हैं तो इसमें प्योर फॉर्म में अल्काइल हैलाइड नहीं मिल रहा मुझे, क्योंकि ये रिएक्शन यहाँ स्टॉप हो जाती तो प्योर फॉर्म में अल्काइल हैलाइड मिल जाता, बट ये रिएक्शन कंटिन्यूशन में है और सनलाइट के प्रेजेंस में सारे हाइड्रोजन एटम्स को सब्स्टिट्यूट में हेलोजन एटम्स का एडिशन हो रहा है। ठीक है, तो इस एडिशन की वजह से क्या हो रहा है कि ये रिएक्शन तब तक स्टॉप नहीं होगी जब तक सारे हाइड्रोजन्स रिप्लेस ना हो जाएं हेलोजन एटम्स से। तो ड्रॉबैक सबसे बड़ा ये है कि मोनो हेलो एल्केन हमें कभी नहीं मिलेगा इस रिएक्शन से। ठीक है, अब सेकंड ड्रॉबैक इसका बताता हूँ जो बहुत इम्पोर्टेंट है आपके लिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, या तो कोई भी एग्ज़ाम हो, कॉम्पिटिटिव हो या फिर बोर्ड एग्ज़ाम्स हो। अगर मैं बताऊं मेरे पास कोई भी प्रोपेन है और प्रोपेन का मैं फ्री रेडिकल हेलोजनेशन करवा रहा हूँ, तो क्या होगा कि एक तो ये रिएक्शन पॉसिबल है और एक ये कंपाउंड पॉसिबल है। ओके, मीन्स क्या होगा कि एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा या तो आइदर साइड से, इस टर्मिनल अल्कीन से, या तो इस टर्मिनल से हट सकता है या फिर इस टर्मिनल पे सब्स्टिट्यूट हो सकता है एक हाइड्रोजन एटम। तो अगर मान लो मेरा इस टर्मिनल पे ये सब्स्टिट्यूट हो गया क्लोरीन एटम, तो इससे पहले भी क्या हुआ होगा, ये डायरेक्टली सब्स्टिट्यूट नहीं हुआ है, इससे पहले क्या हुआ होगा, एक ये फ्री रेडिकल जनरेट हुआ होगा, उसके बाद ही क्लोरीन एटम आके इससे बॉन्ड बना लिया होगा। तो इससे मिलेगा मुझे 1 क्लोरोप्रोपेन, जिसको हम बोलते हैं 1 डिग्री रेडिकल, जो ये इंटरमीडिएट में आएगा। ओके, देन मैं बात करूं जो सेकंड प्रोडक्ट आया है मेरा, जिसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, वो बताऊंगा ज़्यादा क्यों है। अगर मैं क्लोरीन एटम के साथ रिएक्शन करवा रहा हूँ हेलोजन एटम के साथ HNO, जिससे HCl निकलेगा, तो इस बीच वाले हाइड्रोजन से क्या निकल जाएगा, एक हाइड्रोजन निकलने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, सबसे पहले इंटरमीडिएट में क्या बनेगा, 2 डिग्री फ्री रेडिकल। और 2 डिग्री फ्री रेडिकल एज़ कम्पेयर टू 1 डिग्री फ्री रेडिकल क्या होता है, ज़्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि उस पर डिग्री ऑफ हाइड्रोजन अगर हम कंपेयर करें या फिर कार्बोकेटाइन वाली सेम कंडीशन हम देखें तो रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है, 3 डिग्री ग्रेटर देन 2 डिग्री ग्रेटर देन 1 डिग्री। ठीक है, आप सब लोगों को पता होगा ये, अगर नहीं पता है तो भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। क्या होता है कि कार्बोकेटाइन की हम स्टेबिलिटी देखते हैं, कार्बोकेटाइन और फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी सेम तरीके से हम कंसिडर करते हैं कि जो ज़्यादा क्राउडेड होगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, तो यहाँ क्राउडिंग क्या है, सबसे ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू दिस कंपाउंड। क्राउडिंग क्या है यहाँ पे, मोर है, क्राउडिंग इज़ मोर इन दिस केस। तो क्राउडिंग ज़्यादा है उतना ही ज़्यादा स्टेबल फ्री रेडिकल बनेगा, और जितना स्टेबल फ्री रेडिकल बनेगा उतना ज़्यादा मेजर क्वांटिटी में मेरा फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा। ठीक है, फाइनल प्रोडक्ट मीन्स ये प्रोडक्ट क्या होगा, मेजर होगा, जो हम मार्कोवनिकोव रूल में भी डिस्कस करवाऊंगा, मैं आगे फर्दर पढ़ाऊंगा वो रिएक्शन, तो आपको एग्जांपल से एक्सप्लेन करूंगा। अब ये दोनों आपस में हम क्या बोल सकते हैं, इनको आइसोमर्स बोल सकते हैं। आइसोमर्स क्यों, क्योंकि इनका मॉलिकुलर फार्मूला सेम है पर स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो सकता है, तो ये पॉसिबिलिटी थी इसकी। तो इसमें मैंने बताया कि फर्स्ट क्या होता है, फर्स्ट रेडिकल फॉर्मेशन देन हेलोजन सब्स्टिट्यूशन होता है। पहले फ्री रेडिकल बनता है, देन उसके पास
उसके बाद हैलोजन सब्सटीट्यूट होता है। सेकेंडली मैंने बताया कि 2 डिग्री की फ्री रेडिकल किससे ज़्यादा स्टेबल होता है, 1 डिग्री फ्री रेडिकल से। तो आज का लेक्चर में बेसिकली बताऊं तो हमने हेलोजनेशन रिएक्शन पढ़ा और नेचर ऑफ CX बॉन्ड पढ़ा। अब नेक्स्ट लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा इसका मैकेनिज़्म, यानी हेलोजनेशन रिएक्शन का फुल मैकेनिज़्म पूरे डिटेल से। ओके, आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा जो मैंने वीडियो में आपको एक तरह से डिलीवर करने की कोशिश की मोर इंटरेक्टिव वे में। ओके, अभी कोई आपको डाउट्स है या तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। देन मैं एक और अनाउंसमेंट करने वाला हूँ कि मैं अगर नेक्स्ट लेक्चर में बात करूँ तो मैं एक और नया सेशन लाने वाला हूँ, शुरू करने जा रहा हूँ, मेनली फॉर IIT मेंस प्लस एम्स जो भी मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं या फिर जिपमर की जो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि मैं एक नया सेशन लाने वाला हूँ जिसमें मैं बेसिकली पूरा बेसिक से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो भी एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं क्वेश्चंस वो सारे डिस्कस करूँगा और मोर सफिशिएंट स्टफ़ आपको प्रोवाइड करूँगा जिससे आपको एग्ज़ाम में इतना परेशान होने का ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चंस आपसे आराम से लग पाएंगे, ठीक है। मैं जो भी एग्जांपल्स हैं, सॉल्व्ड एग्जांपल्स, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे डिस्कस करूँगा ब्रीफली एकदम, जितना बेस्ट तरीका हो सकता है उस बेस्ट तरीके से। तो आप लोग नए सेशन से भी मेरी नया सेशन आने वाला है तो उसको भी साथ में लेक्चर्स उसके इजीली एक्सेस कर सकते हो थ्रू यूट्यूब चैनल मैजिकल एजुकेशन। ओके, और कमेंट बॉक्स के थ्रू आप मुझसे इजीली इंटरेक्ट कर सकते हो। ओके, थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच।